عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى أما بعد رجب کے مہینہ میں اللہ تعالیٰ کے نبی کو اللہ تعالیٰ نے اپنے پاس بلایا جس کو ہم معراج کہتے ہیں شب معراج لیلۃ المعراج اور اس کے لیے اہتمام بھی کیا جاتا ہے عبادات کا خیرات کا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی قدرت میں سے ایک چھوٹا سا نمونہ تھا کہ تین کپڑوں میں اٹھایا اور سارے خلا کے پردوں کو چاک کروا کے ساتوں آسمان کے دروازے کھلوا کر سدرۃ المنتہیٰ پہ جبریل کی بھی بس ہو گئی کہ اس کے آگے اتنا بھی اوپر گیا تو جل کے راکھ ہو جاؤں گا, تو اس سے اوپر آپ تشریف لے گئے اور پھر عرش خوشی سے جھوم اٹھا, اہتز عرش الرحمن, عرش خوشی سے یوں جھوم رہا تھا, خوشی میں انسان بے خود ہو کر جھومنے لگ جاتا ہے, تو اللہ کا عرش جھومنے لگا آپ کی آمد پر, اور پہلی ہستی ہیں جن کا قدم اللہ کے عرش پر پڑا, اور اللہ تعالیٰ اور کی اور اللہ کے محبوب کے درمیان جتنے نور کے پردے تھے اللہ نے سب ہٹا دیے, اور السلام علیک ایہا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ, اللہ تعالیٰ نے ایسا خوبصورت سلام پیش کیا, تو اللہ کے نبی پہ قربان جاؤں انہوں نے اپنی امت کو بھی شریک کر لیا, السلام علینا وعلی عباد اللہ الصالحین, اللہ ہمارے اوپر بھی سلام ہو آپ کا اور جو میری امت کے نیک لوگ ہیں ان پر بھی آپ کا سلام ہو, آپ کی رحمت ہو. تو معراج کا واقعہ اسباب کے خلاف ایک انتہائی عجب اللہ کی قدرت ہے, اور اس میں ایک چھوٹی سی بات عرض کروں کہ جب آدمی پس جاتا ہے نا اور کہتا ہے متى نصر اللہ, یا اللہ تیری مدد کہاں ہے, تو پھر اللہ کی طرف سے جواب آتا ہے الا ان نصر اللہ قریب, بے شک میری مدد قریب ہے, آ رہی ہے. یہ واقعہ طائف کے بعد پیش آیا ہے, جب آپ بے بس ہو گئے تھے, پتھر کھا کے شدید زخمی ہوئے, پھر آپ مکہ تشریف لائے تو باہر ٹھہر گئے, اندر آنے کی آپ کی سکت نہیں تھی, اور آپ نے زید ابن حارثہ کو اخنس بن شریک کے پاس بھیجا کہ مجھے پناہ دو, میں مکہ میں داخل ہونا چاہتا ہوں, تو اس نے انکار کر دیا, کہا میں نہیں پناہ دیتا. پھر اپنے سہیل ابن عمر کو پیغام بھیجا کہ مجھے پناہ دو, اس نے بھی انکار کر دیا. پھر ایک اور عرب کے سردار تھے, ان کو پیغام بھیجا, غالباً صفان بن امیہ کو پیغام بھیجا کہ مجھے پناہ دو, تو انہوں نے بھی انکار کر دیا. تو پھر آپ نے مطعم بن عدی کو پیغام بھیجا, ان کے بیٹے جبیر صحابی بنے, تو مطعم بن عدی کو پیغام بھیجا تو وہ آپ نے بچوں کو لے کر باہر گیا اور اللہ کے نبی کو اپنے بیٹوں کے ساتھ لے کر مکہ میں انٹر ہوا, حرم شریف میں آ کے اعلان کیا آج کے بعد محمد بن عبداللہ صلی اللہ علیہ وسلم میری پناہ میں ہے, انہیں کوئی ٹچ نہیں کر سکتا. ابو جہل نے کھڑے ہو کر کہا تم یہ اس کا کلمہ پڑھ کے کہہ رہے ہو یا اپنی سرداری کے زوم پر کہہ رہے ہو, اپنی سرداری کے بلبوتے پر؟ کہا نہیں, میں نے اس کا کلمہ نہیں پڑھا, جو اللہ نے مجھے سٹیٹس دیا ہے اس کی وجہ سے کہہ رہا ہوں. کہ پھر ٹھیک ہے, ہم ان کو کبھی ٹچ نہیں کریں گے. اس قدر حال سنگین ہو گیا تھا, اور کبھی آسمان کے فرشتے نہیں روئے سوائے دو جگہ, ایک دفعہ جب ابراہیم علیہ السلام نے حضرت اسماعیل کو الٹا لیٹایا اور چھری ہاتھ میں اور سر کے بال ہاتھ میں اس طرح, اور یوں آسمان کو دیکھ کے کہا یا اللہ تم اس سے ناراض ہو گیا ہے کہ میرے دل میں اسماعیل کی محبت آ گئی ہے. اس پر آسمان کے فرشتے زار و قطار روئے تھے, اور ایک جب ہمارے نبی کو پتھر پڑے اور پڑتے پڑتے بے ہوش ہو کے گر گئے,
उस वक्त सातों आसमान के फरिश्ते रोए थे और फिर मलकुल जिबाल हाजिर हुआ, या रसूल अल्लाह इजाज़त हो तो इनको ऐसे पीस के सुरमा बना के रख दूँ। अन उत्बक अलैहिम अल अक्षबैन, आपने कहा ना इला अल्लाह ने युखरिज मिन असलाबिही मन युवाहिद अल्लाह, नहीं नहीं नहीं, अल्लाह ताला इनकी नस्ल में ऐसे पैदा करेगा जो अल्लाह की तौहीद को मानने वाले होंगे। इस तकलीफ़ के बाद ये सफ़र हुआ कि 27 रजब को जिब्राइल आए, आसमान सज चुके हैं और हमारी यानी ज़ुबान में या हमारे रवाज में कि या रसूल अल्लाह इस्तकबाल के लिए कतारें लग गई हैं, आप उनको लेकर गए। आप उम्मे हानी रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के घर में थी, घर में थे आप, तो वहाँ से हातिम में ले गए, आपका सीना चेक किया। दूसरे फरिश्ता वो पानी लाया जमजम का, उससे आपके सीने को साफ़ किया, फिर दिल बाहर निकाला, उसको चीरा, उससे साफ़ किया और फिर दोबारा दिल को रख दिया, सीने को बंद कर दिया। अब यह सारा कुछ अपने होश में देख रहे थे। फिर वहाँ से बुर्राक पे सवार हुए। बुर्राक गधे से बड़ा कद, खच्चर से छोटा कद वाला एक जानवर था, जिस पर आपको सवार कराया गया और वो थोड़ा मस्ती करने लगा। तो जिब्रील बोले, तो ये पता है तेरे ऊपर कौन सवार हैं? तो उसके साथ ही वो एकदम सर नीचे कर गया और फिर वहाँ से परवाज़ की बैतुल मक़दिस, और वहाँ आपने दो नफल पढ़े और उनको वहीं छोड़ दिया, उसको बुर्राक को वहीं छोड़ दिया। वहाँ से फिर सफ़र शुरू हुआ अल्लाह की तरफ। उस सफ़र को अल्लाह ने यूँ बयान किया, सुब्हानल्लज़ी असरा बिअब्दिही लैला मिनल मस्जिदिल हराम इलल मस्जिदिल अक्सल्लज़ी बारकना हौलहु लिनुरियहु मिन आयातिना इन्नहु हुवस समीउल अलीम। तो इसमें अहले इल्म के लिए बड़ा खूबसूरत नुक्ता भी मेरे जहन में आया कि ये कुरान की पहली सूरत है जो सुबहान मस्दर से शुरू हो रही है, सुबहानल्लज़ी। फिर इसको आगे ले जाकर अल्लाह ताला ने मस्दर के बाद फ़ेल माजी होता है तो सुब्हा लिल्लाहि मा फिस्समावाति वल अर्द के साथ शुरू किया। तो मस्दर आया, माजी आया, माजी के बाद मुजारे होता है, फ्यूचर होता है, मुस्तकबल होता है। तो युसब्बिहु लिल्लाहि मा फिस्समावाति व मा फिल अर्दिल मलिकिल कुद्दूसिल अज़ीज़िल हकीम। फिर इसके बाद अम्र का सिगा होता है तो सब्बिह इस्मा रब्बिकल अअला अल्लज़ी खलक़ फसव्वा। ये कुरान का एजाज़ है, कुरान की खूबसूरती है, कुरान की बलागत है। सुबहान, सब्बह, युसब्बिह, सब्बह। तो अल्लाह ताला ने पहले अपनी पाकीज़गी को बयान किया कि जो कुछ कहने वाला हूँ मैं सब कुछ कर सकता हूँ, मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं कि मैं अपने बंदे को ले कर गया। अल्लाह आने जाने से पाक है, लेकिन बा का इजाफा ये बताता है कि अल्लाह ताला कह रहे थे यूं ही समझो कि मैं अपने बंदे को खुद लेकर गया ऊपर। आप जबरील के कंधों पर, परों पर सवार होकर नहीं गए, आपका सफ़र अलग था, जबरील का अलग था, यहाँ तक कि पहले आसमान पर पहुँचे तो दरवाज़ा खुला तो आदम अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया, गले लगाया। फिर उससे ऊपर गए तो ईसा अलैहिस्सलाम, याहिया अलैहिस्सलाम, ज़करिया अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया और सारे आसमान के फरिश्तों ने इस्तकबाल किया। फिर उसके बाद तीसरे आसमान पर गए तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने इस्तकबाल किया और सारे फरिश्तों ने। फिर चौथे आसमान पर गए तो यूनुस अलैहिस्सलाम ने और बाकी सारे फरिश्तों ने। तो फिर पांचवें आसमान पर गए तो हारून अलैहिस्सलाम और आसमान के फरिश्ते। फिर छठे आसमान पर गए तो मूसा अलैहिस्सलाम और मूसा अलैहिस्सलाम के आसमान के फरिश्ते। उस दिन अल्लाह ने, मेरा कि मैंने पढ़ा कहीं नहीं लेकिन मुझे लगता है कि उस दिन अल्लाह ताला ने सारे फरिश्तों की इबादत की छुट्टी करा दी होगी और फरमाया होगा बस मेरे महबूब का दीदार करो, इस्तकबाल करो, आज यही तुम्हारी इबादत है। क्योंकि हर फरिश्ता बेकरार था कि दीदार हो जाए। फिर अब सातवें आसमान पर गए, वहाँ एक बैतुल्ला था, वहाँ एक बुज़ुर्ग सफ़ेद दाढ़ी वाले यूँ करके बैठे हुए थे, यूँ करके, और लंबे उनके बाल थे, लंबी दाढ़ी थी, वो नहीं उठे, वो बैठे रहे। जब अब करीब आए तो वो खड़े हुए और कहा मेरा बेटा आ गया।
पहले नबियों ने कहा हमारे भाई आ गए, हमारे भाई आ गए, हमारे नबी आ गए। इस बुज़ुर्ग ने कहा मेरे बेटे आ गए, मेरे बेटे आ गए। तो आपने जबरील से पूछा ये कौन बुज़ुर्ग हैं, तो उन्होंने फरमाया ये आपके दादा इब्राहीम अलैहिस्सलाम हैं। इसमें अल्लाह ने हमें सबक दिया कि बेटा कितने ही आली मकाम पे चला जाए उसके ज़िम्मे है अपने माँ बाप का अदब करे, उनके पाँव छुए, उनके सामने सर झुका के चले, ये हवाओं में उड़ जाए, अर्श को चीर के अल्लाह तक पहुँच जाए, फिर भी बाप के आगे माँ के आगे सर झुकाना है। और ये सबक अमलन अल्लाह ने उम्मत को सिखाया पहुँचाया कि अल्लाह तो जानते थे कि ये उम्मत अपने वालदैन की कितनी नाफरमान होगी और कितने माँ बाप होंगे जो छुप छुप के रोएंगे, कितनी माएँ होंगी जो दुपट्टे के पल्लू में अपने आंसू छुपा लेंगी अपनी औलाद की नाफरमानी की वजह से, बदतमीज़ी की वजह से। मेरे नबी से पूछा गया या रसूलल्लाह क़यामत कब आएगी, तो आपने फरमाया अल्लाह को पता है, क्या कोई निशानी फरमा दें, इरशाद फरमा दें, कहा जब माएँ बेटियों के हाथों जलील होंगी तो क़यामत आएगी। यानी बेटे तो करते ही रहते हैं, अगर बेटियाँ भी माँ को जलील करेंगी तो क़यामत आ जाएगी। तो ये इतना बड़ा मुकद्दस रिश्ता है, आपने फरमाया जिसने अपने वालदैन को दुख दिया उस पर अल्लाह की लानत, ज़मीन आसमान की लानत, फरिश्तों की लानत, ना उसकी नमाज़ कबूल है, ना रोज़ा, ना सदक़ा। और दूसरी तरफ आपने फरमाया जो सुबह सुबह माँ बाप की ज़ियारत कर ले तो सुबह से शाम तक जन्नत के दो दरवाज़े उसके लिए खुल जाते हैं, ना हाल पूछा ना खिदमत की, सिर्फ आके ज़ियारत की मोहब्बत की वजह से, शाम को आके उनकी ज़ियारत की तो सुबह तक जन्नत के दो दरवाज़े उसके लिए खुले रहेंगे। फिर उनमें कोई एक फौत हो जाता है और ये उस एक की भी ऐसे ज़्यादा करता है, ज़्यारत करता है, एक दरवाज़ा खुला रहेगा। तो ये इसमें एक बहुत बड़ा सबक था माँ बाप, चूँकि पहला कसूर तो माँ बाप का है कि वो बताते ही नहीं, वो तालीम ही नहीं दिलाते जिससे पता चले कि माँ बाप का मकाम क्या है, इसी में हमारी नस्ल डिप्रेशन का शिकार हो गई। तो उन्हें क्या पता बाप कौन होता है, माँ कौन होती। तो आप वहाँ से तशरीफ़ ले गए तो सिदरतुल मुंतहा, जहाँ बॉर्डर आ जाता है इन मखलूकात का, बॉर्डर पर जबरील ने कहा या रसूलल्लाह बस आगे मेरे पास वीज़ा कोई नहीं है, एक बालिश्त भी ऊपर जाए, एक गिट भी ऊपर जाऊंगा तो जल के राख हो जाऊंगा। तो अल्लाह ने एक तख्त उतारा, उससे अपने महबूब को बिठाया और वो गए बुलंदियों को चीरते हुए, उसने अर्श पर जाकर लैंड किया, आप उतरे और मेरे अल्लाह ताला ने कहा थुम्मा दना फतदल्ला फ़कान क़ाब क़ौसैन औ अदना। अल्लाह ताला ने अपने महबूब को अपने करीब कर लिया, इतना करीब किया कि फासले मिट गए, फासले मिट गए। तो भाइयों फिर लंबा वाक़या है और लोग आजकल इतना लंबा सुनते भी नहीं है, तो मैं सिर्फ जाने का बता देता हूँ। वापसी का भी पूरा एक कहानी है, जन्नत दिखाई, जहन्नम दिखाई, जन्नत ही दिखाए, जहन्नम ही दिखाए, सारा कुछ दिखाया, सूदखोर दिखाए, बेनमाजी दिखाए, नमाजी दिखाए, अपने सबको अपनी आँखों से देखा, जहन्नम को भड़कते देखा, जन्नत को चमकते देखा, जहन्नम को दहकते देखा और जन्नत को महकते देखा, ये सब कुछ आपने अपनी आँखों से देखा। और फिर आप वापस तशरीफ़ लाए, तो जब आप पहुँचे तो अभी रात का हिस्सा बाकी था और रात गुजरी नहीं थी जब आप इतनी बड़ी कायनात का सफ़र करके वापस तशरीफ़ लाए। तो इसमें एक बड़ा सबक है, वो ये है कि अल्लाह ने अपने नबी का हाथ पकड़ा और अपनी ज़ात तक पहुंचा दिया। हम अपना हाथ अल्लाह के नबी के हाथ में दे दें तो हम भी अल्लाह की ज़ात के तक हमारी भी पहुंच हो जाएगी। अगर कोई बड़ाई के सफ़र तय करना चाहता, बड़ा आदमी बनना चाहता है कि मैं तो जी ग्रेट मैन बनना चाहता हूँ, मैं कामयाबी चाहता हूँ, मैं सक्सेसफुल लाइफ चाहता हूँ, तो कामयाबी है कि मेरा आपका अल्लाह हम पे राज़ी हो, जब हम मरें तो वह हमसे खुश होकर मिले, हमें जन्नत का परवाना दे, ये है कामयाबी। ये नहीं कि आप बड़े मालदार बन गए, आप अमेरिका के सदर बन गए, ये नहीं है। कामयाबी ये है कि आपसे मुझसे अल्लाह राज़ी हो जाए, ये सबसे बड़ी कामयाबी है। तो
अल्लाह ताला के नबी के हाथों में हाथ दे दे तो अल्लाह तक पहुँचाई आसान हो जाएगी। एक वाक़ा सुना के ख़त्म करता हूँ। एक बद्दू आया, कहने लगा है मोहम्मद। आपने कहा जी। अब बदतमीज़ी का जवाब बदतमीज़ी से नहीं प्यार से देते, जी तेरी तीन बातें बड़ी अजीब हैं। आपने कहा क्या? तू कहता हम बाप दादे का दीन छोड़ के तेरे दीन पे आ जाएंगे। हम क्यों छोड़ें बाप दादे का दीन? का अच्छा, और तू कहता है कि हम मर के मिट्टी हो जाएंगे और फिर दोबारा ज़िंदा किए जाएंगे। का अच्छा, और तू कहता है सारे अरब को तेरी उम्मत फतह कर लेगी, ईरान और यूरोप को भी तेरी उम्मत फतह कर लेगी। तो ये कैसी बच्चों वाली बातें कर, इनको रोटी नहीं मिलती और ये सुना रहा है इनको कि इससे कैसर और किसरा दो बड़े ब्लॉक थे उस वक्त। तो आपने मुस्कुरा के फरमाया इंशाल्लाह तेरी उम्र लंबी होगी, तू देखेगा कि सारा अरब व अजम मेरा कलमा पढ़ेगा, फिर तू देखेगा कि सारा अरब व अजम यहाँ मदीना ढुक के आएगा, और फिर तू देखेगा कि अल्लाह ताला क़यामत के दिन तुझे भी खड़ा करेगा, मुझे भी खड़ा करेगा, और मैं तेरा हाथ पकड़ के तुझे याद दिलाऊंगा कि हो गया ये ज़िंदा होना कि नहीं हुआ। तो वो कहने लगा नहीं मैं नहीं मानता, तो चला गया। उसने फिर अबू बकर सिद्दीक़ के दौर में देखा सारा अरब फतह हो गया। कहने लगा पहली बात तो पूरी हो गई, सारी कौम ने कलमा पढ़ लिया। हज़रत उमर का ज़माना आया तो कैसर और किसरा पिट गए, तो कहने लगा दुई गल भी पूरी हो गई, हूँ भावें त्री हो ही ना जावे किदाई, चलिए भाई कलमा पढ़िए। तो वो वहाँ से अपने इलाके से आया, हज़रत उमर के दरबार में आकर उसने कलमा पढ़ा। जब वो आपकी महफिल में आता आप उसके लिए खड़े हो जाते, बड़ा इकराम करते। तो एक दफ़ा फरमाया कि तुम देखते हो मैं इस बद्दू का बड़ा इकराम करता हूँ, मैं उस महफिल में था जिसमें अल्लाह के नबी ने कहा था कि रहेगी तीसरी बात तो तेरा हाथ पकड़ के बताऊँगा कि हुई कि नहीं हुई, हम मर के ज़िंदा हुए हैं कि नहीं हुए, और क़यामत का दिन जिसका हाथ मेरे नबी के हाथ में आ गया वो जन्नत में पहुँचाने से पहले कभी नहीं छोड़ेंगे। तो ये वो शख्स है जिसका हाथ मेरे नबी ने पकड़ा हुआ है, इसको जन्नत तक पहुँचा के छोड़ेंगे। तो मेरे अजीज़ों, मेरे भाई बहनों, बच्चों बच्चियों, हम मुख्तलिफ़ किस्म की नाफरमानियों का शिकार हैं और उसमें हम लज़्ज़त ढूंढते फिर रहे हैं और फ्रस्ट्रेशन का शिकार हैं। हमारी नई नस्ल नशों पे लगी हुई है। अल्लाह के वास्ते सबसे हाथ छुड़ाकर अल्लाह के नबी को अपना हाथ पकड़ा दो, वो आपको यूँ पकड़ेंगे और अल्लाह पाक से जाकर मिला देंगे और फरिश्ते भी आप पर रश्क करेंगे। ये वाकया मेराज की असल थीम है और वाकई मेराज का असल पैगाम है कि मोहम्मद से वफ़ा तूने तो हम तेरे हैं, ये जहाँ चीज़ है कि लोह कलम तेरे हैं। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। आए मिलकर भूख मिटाएं, बुझे हुए चूल्हे फिर से जलाएं, ग़िज़ाई किल्लत के शिकार हज़ारों अफराद आपकी मदद के मुंतज़र हैं। आगे बढ़ें और उनकी उम्मीद बने, अपने सदकात और अतियात MTJ फाउंडेशन तक पहुंचाएं।